आज जब मैं अपने ट्रैक्टर से कल्टीवेटर कर रहा था, तभी जय आ जाता है और बोलता है। अरे पीएस भाई, 3 दिन हो गए हैं। अपने ट्रैक्टर को लेने चलते हैं, बबलू मैकेनिक की वर्कशॉप से। चलो आओ चलते हैं। तो फिर जय और मैं जय की कार से बबलू के गिर्राज पहुंच जाते हैं। अपना ट्रैक्टर को देखकर दंग रह जाते हैं। ट्रैक्टर देखने से पहले अगर आप एक सच्चे किसान हो तो वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएं जया का ट्रैक्टर कैसा लग रहा है।